हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे गार्डनिंग चैनल में। हमारे यहाँ तो बारिश रुकने का नाम नहीं ले रही है। मुझे इस बार लगता है कि दिवाली तक बारिश आती ही रहेगी और हमें पटाखे जलाने का मज़ा देने वाली नहीं है, क्योंकि जब भी देखो तब बादल छाए हुए रहते हैं और बारिश कहीं भी कुछ भी देर में आ जाती है। कौन सा मौसम चल रहा है वो पता ही नहीं चल रहा। तो बारिश किसी के लिए नुकसानकारक हो या ना हो, पर पौधों के लिए तो वरदान होता है। तो जैसे ही बारिश आती है, मैं अपने पौधों को बारिश में नहलाने के लिए आंगन में खुला रख देती हूँ। टेरेस पे तो ऊपर खुले ही है, वहाँ तो बारिश का पानी आसानी से पौधों को मिल जाता है। पर जो इंडोर प्लांट है मेरे, उसको बारिश का पानी नहीं मिलता। तो आप देख सकते हैं कि मैंने खुले में रख दिया है और बढ़िया से बारिश में मेरे पौधे नहा रहे हैं। और बारिश का पानी तो आपको पता है कि पौधों के लिए वरदान होता है। तो बारिश का पानी जब भी मिले, बारिश आए, तो पौधों को तो खुले में छोड़ देना चाहिए। खुले में छोड़ा तो काम भी बढ़ गया। यहाँ से उधर, उधर से इधर गमले करने पड़े, बड़े बड़े गमले थे। फिर मैंने सोचा कि ऐसा कर ही लिया है तो सफाई भी उसके साथ साथ कर लेते हैं। तो मैंने जहाँ रखे थे इंडोर प्लांट, घर के आंगन में ही सामने ही रखती हूँ। उसमें 4-5 प्लांट है जो सामने रहते हैं। एक है एलिफेंट प्लांट, रबर प्लांट, डायफनबेकिया, मनी प्लांट और क्रोटन, यानी कुल मिलके 5 पौधे हैं जो बढ़िया से आंगन में लगते हैं, इसलिए मैं सामने ही रखती हूँ। तो बारिश आई थी तो मैंने सोचा साथ साथ गार्डन के नीचे, यानी जहाँ गमले रखे जाते उसके नीचे से भी थोड़ी सी सफाई कर लेती हूँ। तो ले लिया वाइपर और वाइपर से अच्छे से पानी डाल डाल के मैंने फ्लोर की सफाई कर ली। उसके बाद आ गया गमले को इधर से उधर रखने का काम। तो एक एक गमले को मैंने उठाया और अच्छे से सामने उसको अरेंज कर लिया। तो पहले कोने में ही रखती हूँ मैं डायफनबेकिया प्लांट को, जिसके पत्ते बहुत ही दिखने में बहुत खूबसूरत होते हैं। उसके बाजू में रखती हूँ मैं एलिफेंट ईयर प्लांट, जिसके बड़े बड़े पत्ते एकदम आकर्षक और मोहित कर देने वाले लगते हैं, जिसके कारण मैं उसको सामने ही रखती हूँ। मुझे डायफनबेकिया और एलिफेंट ईयर प्लांट के पत्ते बहुत ही अच्छे लगते हैं। उसके बाजू में रख देती हूँ रबर प्लांट को। फिर मैंने पूरी आंगन की मैंने सफाई कर ली और उसके बाद जो कोने में रखे थे वो भी गमले उठा उठा के लाके मैंने रख दिए सामने। गार्डनिंग करना आसान काम नहीं होता है, बड़े बड़े गमले उठाने पड़ते हैं, इधर से उधर रखने पड़ते हैं, तब हमारा गार्डन साफ सुथरा और स्वच्छ रहता है। ऐसे ही पत्ते हरे भरे और नीले नहीं रहते, बहुत उसके पीछे वर्क लगता है, तब हरे भरे पत्ते दिखते हैं, जिसके कारण गार्डन भी हरा भरा रहता है। तो 2 प्लांट मैंने वहाँ रखे थे, क्रोटन और मनी प्लांट, जिसको उठा के लाइन में रख देती हूँ। लास्ट तक देखिए वीडियो को, आपको दिखा देती हूँ कि सफाई करने के बाद और बारिश में पौधे को नहलाने के बाद पौधे कैसे दिखते हैं। थोड़ी सी खुशी पाने के लिए थोड़ा सा वर्क भी करना पड़ता है, और काम करने के बाद जो खुशी मिलती है, जो अच्छा लगता है, वो अलग ही होता है। सुकून मिलता है पौधों को हरा भरा देख के। तो आप देख सकते हैं कि मेरे पौधे लाइन में रखे हुए बहुत ही बेस्ट दिख रहे हैं, अच्छे दिख रहे हैं। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिए ताकि नए नए वीडियो आपको मिलते रहे। थैंक्स फॉर वॉचिंग।